बारिश श्राप हो सकती है? जी दोस्तों, वही बारिश जो हमारे लिए इतनी हद तक ज़रूरी है वो अमेरिका के लोगों के लिए श्राप है। जी हाँ दोस्तों, इस अमेरिका में एक जगह है जिसका नाम है मैरीलैंड, और मैरीलैंड में बारिश होने का टैक्स लिया जाता है, जिसके कारण बहुत लोग डिप्रेशन में भी चले गए हैं। बट ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है गाड़ियों के थ्रू, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश भी होती है, और बारिश में मीथेन के कण मिलने के कारण ये बहुत ही ज़्यादा जहरीली हो जाती है, और जहरीली होने के कारण यहाँ पे बहुत सारी बिल्डिंग जल जाती है, और जलने के कारण यहाँ पे इकोनॉमी लॉस होता है, और इकोनॉमी लॉस को मेंटेन रखने के लिए यहाँ पे टैक्स लिया जाता है।